एक किसान हर सुबह मुर्गियों के अंडे इकट्ठा करता था, लेकिन एक दिन उसे एक अंडा गायब लगा। वो हैरान हुआ कि अंडा कहाँ गया। अगली सुबह फिर एक अंडा गायब था। किसान को शक हुआ और उसने रात को छुपकर देखने का फैसला किया। उसने देखा कि एक मुर्गी खुद अपना अंडा लेकर जा रही है। मुर्गी जंगल में जाकर अंडा छुपा देती है। किसान ने मुर्गी से पूछा, तुम अपना अंडा क्यों छुपा रही हो? मुर्गी बोली, क्योंकि तुम हमें अच्छा खाना नहीं देते। किसान को शर्मिंदगी हुई। अब वह मुर्गियों को अच्छा खाना देने लगा, मगर मुर्गी फिर भी रोने लगी। किसान ने पूछा, अब क्यों रो रही हो? मुर्गी बोली, क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। किसान हौस पड़ा और तुरंत लाइक व सब्सक्राइब कर दिया।